15 जनवरी 2022 को टोंगा देश में 21st सेंचुरी का सबसे पावरफुल वॉल्केनिक इरप्शन देखा गया। टोंगा एक छोटा सा देश है पैसिफिक ओशन में। इस वॉल्केनिक इरप्शन के बाद पूरे एरिया में ब्लैकआउट हो गया और सन भी नहीं दिख रहा था। ये वॉल्केनिक इरप्शन इतना पावरफुल था कि इसकी इंटेंसिटी हिरोशिमा में जो न्यूक्लियर बॉम्ब फोड़ा गया था उससे 100 गुना ज्यादा थी। इस वॉल्केनिक इरप्शन की वजह से शॉकवेव जनरेट हुई और उसकी वजह से पेरू और जापान जैसे देशों में सुनामी आ गई। पेरू देश में ऑयल टैंकर को अनलोड किया जा रहा था और इसकी वजह से ऑयल स्पिल हो गया। 11,990 बैरल ऑफ ऑयल समुद्र में बिखर गया। ना सिर्फ ये ऑयल का वेस्टेज है बट वहाँ की एक्वेटिक लाइफ के लिए हार्मफुल भी है। इसलिए पेरू देश ने 90 डेज की एनवायरमेंटल इमरजेंसी भी डिक्लेयर कर दी। ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।